Welcome students, welcome to Maxwell Study Hub. Now we know about aerobic respiration, anaerobic respiration, traveling of oxygen from lungs to blood, blood to tissue, tissue to cell, and then exchange of carbon dioxide. Now it's turn to learn more about respiration with respect to structures which are present in plant, in humans. Terrestrial animals में कैसा होता है, एक aquatic animal में कैसा होगा respiratory system. But again, जो भी respiration में जो system involved होगा उसके कुछ features होने चाहिए, उसके कुछ characteristic होने चाहिए. वहाँ पे if I can say, in my case there should be, जहाँ पे भी ये present हो वहाँ पे large surface होना, area होना चाहिए. वहाँ पे जो मेम्ब्रेन होनी चाहिए उस ऑर्गन की वो परमेबल होनी चाहिए ऑक्सीजन एक्सचेंज के लिए. सो दिस आर द सम कैरेक्टर्स विच इज नीडेड फॉर एक्सचेंज ऑफ गैस, एक्सचेंज ऑफ ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड, और आई कैन से फॉर रेस्पिरेशन. तो रेस्पिरेशन करने के लिए किसी भी, अगर मैंने बोला कि रेस्पिरेशन करने के लिए फॉर एग्जाम्पल लंग्स है, लंग्स में भी बहुत सारे, अभी आप बहुत सारी चीज़ें मैं आपको सिखाने वाली हूँ, तो वहाँ पे कुछ थ्री टू फोर कैरेक्टरिस्टिक कॉमन होने ही चाहिए उस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर या ऑर्गन के. फर्स्ट लार्ज सरफेस होना चाहिए, सरफेस एरिया, ताकि एक्सचेंज अच्छा हो, ब्लड सप्लाई वहाँ पे अच्छी होनी चाहिए और स्किन थोड़ी मॉइस्ट होनी चाहिए. ओके, सो स्टार्टिंग विद द रेस्पिरेशन. Now, since the aerobic respiration pathway depends upon the oxygen, aerobic organisms need to ensure there is a sufficient intake of oxygen. How you are going to ensure? You are going to ensure if you have a large surface area, वहाँ पे अच्छी blood supply है, तो आप ensure कर पा रहे हो कि proper intake, एक sufficient amount of oxygen मेरे body में, मेरे cell तक पहुँच रहा है. We have seen that plant exchange gases through stomata and the large intracellular spaces ensure that all cells are in contact with the air. हमें कैसा है, we are not in totally contact, but plant का हर part is contact में है air के, और यहाँ पर diffusion के through oxygen gaseous exchange हो रहा है. And one of the most important structure which is present in plant, that is more specific I can say present on leaf, is what, stomata. वहाँ से gaseous exchange होता है. अब मुझे एक answer बताओ, क्या plant respiration करते हैं? Yes, plant photosynthesis भी करते हैं और plant respiration भी करते हैं. कोई भी living organism वो oxygen लेगा और CO2 देगा, बट प्लांट में इतना समझ में क्यों नहीं आता बच्चों? बिकॉज वो जो CO2 बाहर करते हैं वो यूज हो जाता है फोटोसिंथेसिस के लिए. सो इवन प्लांट्स ऑल्सो परफॉर्म रेस्पिरेशन एंड फोटोसिंथेसिस. दे कैन गो इनटू सेल और अवे फ्रॉम देम एंड आउट ऑफ द एयर, मतलब वो स्टोमेटा की तरफ से भी, वो स्टोमेटा से वो बाहर निकल रहे थे. The direction of diffusion depends upon the environmental condition and the requirement of the plant. अब CO2, it all depends कि मुझे प्लांट को अभी फोटोसिंथेसिस करना है तो कैसा उसको CO2 दिन में, during the day CO2 generated during the respiration is used for the photosynthesis and hence there is no CO2 release. So it all depends कि प्लांट की अभी requirement क्या है. And see this line and the requirement of the plant, see this is the example. During daytime, because photosynthesis ki process hone wali hai, CO2 use hone wala hai, to jo plant hai respiration karke CO2 di, wo automatically kahan pe utilize hone wali hai, CO2 photosynthesis mein, to wo time pe CO2 kya hoga, release nahi ho raha hai. But at the night, when there is no photosynthesis occurring, CO2 elimination is the major exchange activity going on. So here you should be very clear ki pehla part kya hai ki photosynthesis ke saath saath plant bhi respiration kar raha hai. But depending upon the plant requirement and also with the environmental condition, din mein nahi, raat mein kya sun aate hain? Nahi, sunlight nahi rehti. तो दिन में रहती, तो दिन में क्या कर रहे हैं वो?
फोटोसिंथेसिस उनको करना है, तो वो जो CO2 रिलीज होगी वो फोटोसिंथेसिस के लिए यूटिलाइज हो जाएगी। बट इन केस ऑफ नाइट एज देयर इज नो फोटोसिंथेसिस, वहाँ पे कोई फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा है, खाना प्रोड्यूस नहीं हो रहा है, तो उनको ज़रूरत नहीं है, सो वो दैट CO2 गेट्स एलिमिनेटेड। सो दिस इज वॉट विच इज हैपनिंग, दिस इज समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग वेन यू टॉक अबाउट प्लांट। तो प्लांट फोटोसिंथेसिस के साथ साथ रेस्पिरेशन भी करते हैं। इंस्टेंट ऑक्सीजन रिलीज इज अ मेजर इवेंट एट दिस टाइम, तो यहाँ पे ऑक्सीजन क्या होगी, रिलीज होगी ड्यूरिंग द डे टाइम। ओके, डे टाइम में क्या है, वो CO2 रिलीज जो कर रहा है, सी माई इफ जस्ट इमेजिन आई एम अ प्लांट, ओके, सो इन डे टाइम सनलाइट है, मैं खाना अपने लिए बना रही हूँ, मैं फोटोसिंथेसिस कर रही हूँ, बट एट द सेम टाइम आई एम परफॉर्मिंग रेस्पिरेशन ऑल्सो, तो वो जो CO2 बच्चों जो बाय प्रोडक्ट निकलेगा रेस्पिरेशन का, इट विल बी यूटिलाइज बाय द प्लांट फॉर फोटोसिंथेसिस। और अब यहाँ पे क्या होगा, क्योंकि फोटोसिंथेसिस का बाय प्रोडक्ट क्या है, ऑक्सीजन, तो वो ऑक्सीजन वहाँ पे मेजर इवेंट होगा उसका रिलीज। वेयर इन केस ऑफ नाइट टाइम में क्या होगा, फोटोसिंथेसिस नहीं होगी, रेस्पिरेशन हो रहा है, CO2 एलिमिनेशन सबसे ज़्यादा होगा, कार्बन डाइऑक्साइड सबसे ज़्यादा होगा। अंडरस्टूड, नाउ लेट्स मूव अहेड। Animals have evolved different organs for the uptake of oxygen from the environment and for getting rid of carbon dioxide produced. There should be a system. Oxygen लेना है, carbon dioxide को निकालना है, इसके लिए एक proper exchange system होना चाहिए, एक structure होना चाहिए, और उसके तीन character मैंने आपको बताए। मेरे lungs में, मेरे alveoli में क्या है present? वहाँ का लार्ज सरफेस एरिया है, इट इज सप्लाइड विद द एनरिच्ड ब्लड सप्लाई एंड द स्किन इज क्वाइट मॉइस्ट आई कैन से। नाउ टेरेस्ट्रियल एनिमल कैन ब्रीथ द ऑक्सीजन इन द एटमॉस्फेयर, जो धरती, ये टेरेस्ट्रियल जो है वो कैसे रहेंगे, उनको जो एयर में ऑक्सीजन है वो, आई एम डिजाइन सो दैट दैट एनिमल और दैट डॉगी इज डिजाइन कि वो इन वो एटमोसफियर में जो ऑक्सीजन है उसको वो ले पाए। बट इन केस ऑफ एन एक्वेटिक लाइफ, फॉर एग्जाम्पल फिश, वो कैसे ऑक्सीजन यूज करती है, जो वो ऑक्सीजन जो पानी में डिजॉल्व है उसको बोलते हैं डिजॉल्व ऑक्सीजन। नाउ लेट्स मूव अहेड, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दिस फिश विच इज यहाँ पे इस थाली में है, आई एम टॉकिंग अबाउट दिस जो आपके एक्वेरियम में होती है, ये मर गई है, ये सांस नहीं लेने वाली, ये लेगी ना, तो ओके, सिंस द अमाउंट ऑफ डिजॉल्व ऑक्सीजन इज फेयरली लो कंपेयर टू द अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन प्रेजेंट इन द एयर, जो एयर में ऑक्सीजन है उसकी अमाउंट ज़्यादा है जो पानी में डिजॉल्व है। अब आप मुझे बोलोगे मैम इससे क्या होने वाला है, आपने देखा है अपने एक्वेरियम में कभी भी नोटिस किया है, फिश फटाफट ऐसे से करती रहती है, क्यों करती रहती है, क्योंकि वहाँ पे ऑक्सीजन कम है, डिजॉल्व ऑक्सीजन जो पानी में जो घुल गई है वो ऑक्सीजन वो कम है, तो उसको फटाफट रेस्पिरेशन करना होगा। Therefore, the rate of breathing in aquatic organism is much faster than seen in the terrestrial animal. You won't breathe like this, ना? Fishes take in water through their mouth and force it pass through the gills where the dissolved oxygen is taken by the blood. तो माउथ से वो लेती हैं, वहाँ इनके पास इधर गिल्स होती हैं, यहाँ पे गिल्स में क्या होता है, ऑक्सीजन को ले लिया जाता है, खींच लिया जाता है। अभी मुझे आई डोंट नीड टू एक्सप्लेन यू कि ऑक्सीजन कैसे लिया जा रहा है, ऑक्सीजन डिजॉल्व हो गई और क्या हो गया बाकी का, कान के इधर से आप देखो दैट कैट दैट वाटर कम्स आउट, ओके, तो उनको क्या लेना है, ऑक्सीजन लेना है, और वो ऑक्सीजन लेने के बाद वो पानी निकल जाता है। सो दिस इज हाउ अ फिश ब्रीथ, क्यों उसकी रेट ऑफ रेस्पिरेशन फास्ट है, क्योंकि डिजॉल्व ऑक्सीजन जो पानी में जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है उसकी अमाउंट कम है एज कंपेयर टू द एयर। नाउ मूविंग अहेड, टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म यूज द ऑक्सीजन विच इज प्रेजेंट इन द एटमोसफियर। यू आई कैन नॉट ब्रीद इन वाटर, डेफिनेटली नॉट, बिकॉज मेरे पास वो सिस्टम डेवलप नहीं है जो एक फिश के पास है, वो डिज़ाइन मछली जल की रानी है,
तो जीवन उसका पानी है तो वहीं वो सर्वाइव कर सकती है. शी कैन नॉट सर्वाइव ऑन टेरेस्टराइल जगह पे. और मैं पानी में नहीं जा सकती बिकॉज द मेजर डिफरेंस बिटवीन द रेस्पिरेटरी सिस्टम दिस ऑक्सीजन इज एब्जॉर्ब बाय डिफरेंट ऑर्गन एंड डिफरेंट ऑर्गन्स इन डिफरेंट एनिमल. All these organs have a structure that increase the surface area, which I was talking about, which is in contact with the oxygen-rich atmosphere. So, surface area बड़ा होना चाहिए ताकि फटाफट ज़्यादा oxygen absorb हो सके. Since the exchange of oxygen and carbon dioxide has to take place across the surface is very fine and delicate. ऐसा नहीं बहुत मोटा सा, बहुत पतला सा, एक delicate होना चाहिए. थिन मेम्ब्रेन होनी चाहिए ताकि ईजिली एब्जॉर्प्शन हो सके, ईजिली एक्सचेंज हो सके. डेलीकेट है. इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट दिस सर्फेस इट इज यूजली प्लेस्ड विद इन द बॉडी सो देर हैव टू बी अ पैसेज दैट विल टेक एयर इन दिस एरिया. सी रिब केज में आपके लंग्स रखे गए हैं ऐसे. मैं आपके रिब केज को हटा दूँ और लंग्स को एक ऐसे पंच करूँ तो खराब हो जाएगा सब, क्योंकि वहाँ की जो वहाँ की जो स्किन है, वो जो वहाँ के टिश्यू हैं वो काफ़ी डेलिकेट हैं. तो रिब केज में उनको प्रोटेक्ट किया गया है. फर्स्ट वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट ऑल दिस थिंग्स. इन एडिशन देर इज अ मैकेनिज्म फॉर मूविंग द एयर इन एंड आउट ऑफ दिस एरिया वेयर ऑक्सीजन इज एब्जॉर्ब. सो वी विल टॉक अबाउट दिस. लेट्स मूव अहेड. दिस इज वन ऑफ एक क्वेश्चन है आपके लिए. वॉट अबाउट CO2? CO2 वही है एक्सचेंज. बिकॉज इन माई फर्स्ट वीडियो आई हैव एक्सप्लेन यू कि ऑक्सीजन की ट्रेवलिंग हो रही है और CO2 बाहर निकल रहा है. सो दैट्स वाई द एयर विच यू ब्रीद आउट वो ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड कंटेंट करती है एज कम्पेयर टू द एयर विच यू टेक इन साइड योर बॉडी. नाउ दिस इज ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम. आर सिस्टम स्टार्ट विद द नेसल कैविटी. नेसल कैविटी के बाद आएगा ट्रकिया. उसमें है फेरिंग्स, फिर ट्रकिया है, लंग्स है, और लंग्स में जो है फिर बहुत सारे छोटे छोटे स्ट्रक्चर विच वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट. तो नाउ लेट्स सी दिस वीडियो फर्स्ट. ओके, तो ये देखेंगे रेस्पिरेटरी सिस्टम में क्या क्या होने वाला है अभी. ठीक है, ये अगर वीडियो अगर आपको समझ गया विथ माय एक्सप्लेनेशन तो बाकी की चीज़ें बहुत आसान हो जाएंगी. सी दिस इज आर लंग. ये हमारे लंग्स हैं जो कहाँ पे मैंने प्रोटेक्टेड है. थोरेसिक कैविटी है हमारी और रिब केज में उनको रखा गया है. ओके, सो दिस इज द रिब केज एंड दैट्स वाई वी डोंट तुरंत आपको शॉक नहीं लगेगा क्योंकि आपके लंग्स प्रोटेक्टेड हैं उस थोरेसिक कैविटी में जो रिब केज है. ओके, सो दिस इज द यू डोंट नीड टू गो इन दैट स्पेसिफिक. ये लंग्स हैं आपके, दिस इज लंग. ये यू डोंट नीड टू, इसके 3 पार्ट्स होते हैं. राइट सुपीरियर, राइट इनफीरियर, यू डोंट नीड टू थिंक अबाउट इट राइट नाउ बिकॉज इन योर सिलेबस इट इज़ नॉट रिटन. इतना उसको डिप में नहीं पढ़ना है. बट आई लाइक दिस वीडियो एंड दैट्स व्हाई आई एम शोइंग यू. तो यहाँ पे ये आपके लंग्स हैं. दिस इज द ट्रकिया. ये देखो, ये जो ऐसे गया स्ट्रक्चर इसको बोलते ब्रोंकाई. ये ब्रोंकाई आगे चल के बहुत सारे ब्रांचेस में डिवाइड होंगे, उसको बोलते हैं ब्रोंकियोल्स. ये जो नीला कलर का रिंग दिख रहा है दैट इज कार्टिलेजिनस डिश. नाउ यू शुड नॉट जस्ट फोकस ऑन द स्ट्रक्चर. आई विल एक्सप्लेन यू कि हर चीज़ की इम्पोर्टेंस क्या है. नॉस्ट्रिल से गया, फेरिंग्स में पहुंचा, ट्रकिया के द्वारा पहुंचा, ब्रोंकियल में पहुंचा, ब्रोंकियाई और उसके अंदर है बच्चों एल्वियोलाई करके एक चीज. सी दिज आर दी ब्रांचेस विच इज कमिंग फ्रॉम दी ब्रोंकियाई, इसको बोलते हैं ब्रोंकियोल्स. और यहाँ पे ये जो ये ग्रेप लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है इट इज नथिंग बट दी एल्वियोलाई. ओके, सो नाउ दिस एल्वियोलाई हैज द लार्ज कैपिलरी ऑफ ब्लड. ब्लड एक्सचेंज हो, ब्लड की सप्लाई है. ब्लड की सप्लाई क्यों है, क्योंकि ब्लड क्या है, हमारा ट्रांसपोर्टिंग सिस्टम है. सो दिस आर दी एंड व्हाट इज दिस गोइंग ऑन, दिस इज समथिंग RBC. ये क्या है, RBC है. ये सब के सब RBC है. मैंने सांस ली, ऑक्सीजन अंदर गया तो इसको देना पड़ेगा. तो जैसे ही ऑक्सीजन RBC एब्जॉर्ब करेगा, क्योंकि उसके पास क्या है, हीमोग्लोबिन, उसका कलर फ्रॉम पर्पल टू चेंज हो जाएगा रेड. दैट व्हाट इट इंडिकेट्स.
अभी भी अगर नहीं समझा होगा आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन यू विथ माय स्लाइड्स आल्सो, बट आई रियली लाइक दिस वीडियो, तो आप इसको समझो। तो पहले आपका लंग्स है आपके पास जो प्रेजेंट है, सो दिस इज दिस सम विच समथिंग विच इज गोइंग ऑन इन योर एल्वेलाय। ये जो लंबी लंबी ब्रांचेस देख रहे हो ये ब्रोंकियोल्स हैं, ये देखो ब्रोंकियोल्स, वो जो ऐसे स्ट्रक्चर निकला था ना ट्रकिया से, ऐसे दो लंग्स में गया था, वो आगे चल के बहुत सारी मल्टीपल ब्रांचेस बना लेती हैं, ओके? और हर ब्रांच के पास क्या है, एक ग्रेप लाइक स्ट्रक्चर, उसको बोलते हैं एल्वोलाय, ओके? अंडरस्टूड? सो दिस इज द रिविजन। इनहेल किया पहले, ऑक्सीजन देखो जा रही है अभी, नेसल कैविटी से अंदर गई, ट्रकिया में पहुंची, लंग्स तक उसको पहुंचना है, और ये देखो आपके क्या है, एल्वोलाय, ठीक है? एक्सेलेशन मतलब अब बाहर ब्रीद आउट, तो क्या होगा, अगेन एक्सचेंज ऑफ गैस। नाउ वी विल अंडरस्टैंड विद द समथिंग विच आई, वो वीडियो मैंने थोड़ा जल्दी में दिखाया सो दैट आपको एटलीस्ट थोड़ा सा इंटरेस्ट आए कि हम लोग बहुत अच्छी चीज सीखने वाले। अब आपका ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम स्टार्ट होता है नेसल कैविटी से। आप यहाँ पे ऑक्सीजन लेते हो, क्या लेते हो, ऑक्सीजन लेते हो। अब ये ऑक्सीजन को पहुँचना है इन ह्यूमन बीइंग्स, एयर इज टेकन इनटू द बॉडी थ्रू द नॉस्ट्रिल्स और आई कैन सी नेसल कैविटी। द एयर पैसिंग थ्रू द नॉस्ट्रिल इज फिल्टर्ड बाय फाइन हेयर्स दैट लाइन द पैसेज। ये यहाँ पे आपके बहुत सारे अंदर हेयर्स हैं, एक्चुअली दे वर्क लाइक, हाँ वहाँ पे फिल्टर हो जाएंगे, जो गंदगी रहेगी वो उधर ही रुक जाती है। द पैसेज इज ऑल्सो लाइन विद द म्यूकस विच हेल्प्स इन द प्रोसेस सो दैट एक ईजी मूवमेंट हो। फ्रॉम हेयर द एयर पासिस थ्रू द थ्रोट एंड द लंग्स। रिंग ऑफ कार्टिलेज वॉज प्रेजेंट इन दी थ्रोट। ये जो ट्रकिया है ना, ट्रकिया जो ऐसा वाला स्ट्रक्चर आपको दिखा, ये रिंग ऑफ कार्टिलेज, ये देख रहे हो यहाँ पे, ये ट्रकिया जो है उसको, उसमें क्या है, कार्टिलेजिनस डिस्क है। क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? फॉर एग्जाम्पल कंसिडर दिस एज अ बलून, बलून में हवा डाली, ओके, फुगाया उसको और सडनली आपने हवा रिलीज कर दी, तो डोंट यू थिंक आके ऐसे ऐसे चिपक जाएंगे, कोलैप्स हो जाएंगे, तो लंग्स भी आपका ये द ट्रकिया विल कोलैप्स जैसे ही, क्योंकि वैक्यूम क्रिएट होगा। क्या क्रिएट होगा? वैक्यूम। तो अगर वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा और हवा उसमें नहीं है, ऑक्सीजन का एक्सचेंज हो रहा है, तो वॉट विल हैपन, दिस ट्रकिया विल कोलैप्स। सो टू प्रिवेंट दैट, to prevent that cartilaginous disc are present, she saved cartilaginous disc, जो कि मैंने आपको वो जो वीडियो प्ले किया तो देखो उसमें नीला कलर का दिखाया गया था। हाउ रेस्पिरेशन टेक्स प्लेस, रेस्पिरेशन में क्या होगा आपका, जब आप अंदर सांस को लेते हो, ऑक्सीजन लेते हो, तो यहाँ पे एक स्ट्रक्चर है डायफ्राम, तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आपके लंग्स का सरफेस एरिया, जब आप ब्रीथ इन करते हो तो सरफेस एरिया क्या होता है, बढ़ता है, बढ़ा, तो यहाँ पे क्या हुआ है, प्रेशर क्या हो गया, जैसे सरफेस एरिया बढ़ा प्रेशर कम हुआ यहाँ पे, और प्रेशर आउटसाइड क्या है, ज्यादा है, तो ड्यू टू द डिफरेंस इन द प्रेशर द एयर कम्स इन, द ऑक्सीजन गेट्स इनसाइड द बॉडी एंड रेस्पिरेशन ट्रिक्स, यू डोंट नीड टू गो इन दैट डीप। तो ये जो कार्टिलेजिनस डिस्क दिख रही है आपको ट्रकिया पे, वो इसलिए है ताकि ड्यूरिंग द एक्सचेंज अगर वैक्यूम क्रिएशन जो भी क्रिएट हो रहा है उसमें ना वो कोलैप्स नहीं होनी चाहिए, इसलिए कार्टिलेजिनस डिस्क रखी गई है। Now moving ahead, within the lungs the passage divides into smaller and smaller tubes which finally terminate in a balloon like structure which is called alveoli. तो यहाँ पे क्या होगा, ट्रकिया is getting divided into bronchi. Bronchi के बहुत सारे ब्रांच बनेंगे, उसको बोलते हैं bronchioles. और वो bronchioles को आगे में उसको एंड पॉइंट कहाँ मिलेगा, एल्वेलाय में, जो एक बलून लाइक स्ट्रक्चर है। एक्चुअली एल्वेलाय इज द एक्सचेंज साइट फॉर द ऑक्सीजन।
The alveoli provides a surface area where the oxygen, where the exchange of gas takes place. The walls of the alveoli contains extensive network of blood vessel. Why is it so? क्योंकि ब्लड वेसल होंगे तो तभी तो फटाफट ऑक्सीजन एक्सचेंज होगा. एज वी हैव सीन इन द अर्लियर ईयर्स when we ब्रीथ इन वी लिफ्ट आर रिब्स एंड फ्लैटन आवर डायफ्रम एंड द चेस्ट कैविटी बिकम लार्ज एज अ रिजल्ट. सो सी व्हाट जो आपका सो आई वाज एक्सप्लेनिंग यू दैट डायफ्रम इज व्हाट वो क्या होगा. इन दिस केस व्हेन यू ब्रीद इन रेस्पिरेशन में जब आप ब्रीदिंग कर रहे हो तो क्या होगा ये डायफ्राम क्या होगा फ्लैटन हो जाएगा. तो लार्ज सरफेस एरिया बढ़ता है प्रेशर कम होता है. प्रेशर कम होता है एटमॉस्फेयर का प्रेशर ज्यादा होता है तो ऑक्सीजन एयर अंदर आती है. अंडरस्टूड. Now what are the alveoli? These are the end point of respiratory system. मतलब जो journey start हुई थी nasal cavity से वो खत्म कहाँ पे हो गई आके alveoli पे. Okay? और ये सब connected हैं. Trachea, bronchi, bronchioles, फिर alveoli, balloon like structure. और ये end point है यहाँ पे exchange of gases होगा. Exchange oxygen and carbon dioxide in the bloodstream. So see alveoli कुछ ऐसे दिखते हैं. दे आर हाईली सप्लाइड विद द ब्लड सप्लाई. नाउ बिकॉज ऑफ दिस एयर इज सक्ड इनटू द लंग एंड alveoli क्या होते हैं एक्सपांड हो जाते हैं. सी बच्चों ये इस कंटिन्यूएशन में था. आई हैव जस्ट एडेड इन बिटवीन दिस स्लाइड. जब लार्ज हो गया एरिया तो यहां का प्रेशर सी यू हैव टू अंडरस्टैंड. नाउ डायफ्राम फ्लैटन हुआ सरफेस एरिया मेरा बढ़ा लंग्स का. यहाँ पे प्रेशर कम हुआ आउटसाइड प्रेशर ज़्यादा था तो एयर क्या होगी सक्ट हो जाएगी इनसाइड माय लंग्स. ओके सॉरी. ओके सो alveoli क्या हो जाएंगे अभी एक्सपांड हो जाएंगे क्योंकि वहाँ पे अब क्या पहुँच चुकी है एयर. The blood brings carbon dioxide from the rest of the body for the release into the alveoli. तो अब यहाँ पे oxygen लेना है और carbon dioxide को देना है तभी तो respiration में breathe out करोगे ना आप. तभी तो आप breathe out करोगे ना. तो पूरी body से blood का क्या काम है respiration करवाया CO2 हुआ. aerobic respiration का by product क्या था carbon dioxide. वो निकला वो वहां से बाय प्रोडक्ट निकला ब्लड में उसको डंप किया गया. ब्लड पहुंचा सारा अपना सामान लेके alveoli के पास. वहां से वो ऑक्सीजन नया ऑक्सीजन का लॉट लेगा और ये CO2 जो बॉडी को अब यूजफुल नहीं है वो उसको दे देगा. तो एक्सचेंज होना स्टार्ट हो जाएगा एंड द ऑक्सीजन इन द alveolar एयर इज टेकन अप बाय द बॉडी इन द alveolar ब्लड वेसल टू बी ट्रांसपोर्टेड ऑल. तो यहाँ पे क्या होगा CO2 को लाकर उसको दे दिया ऑक्सीजन उससे ले लिया और पूरी बॉडी को ऑक्सीजन पहुँचाया गया. ड्यूरिंग द ब्रीदिंग साइकिल व्हेन एयर इज टेकन इन एंड लेट आउट द लंग्स ऑलवेज कंटेन अ रेसिडुअल वॉल्यूम ऑफ एयर so that there is a sufficient time for oxygen to be absorbed for the carbon dioxide. ताकि आपके lungs में ऐसे अचानक से एक बिल्कुल ना पूरी तरह हवा की एकदम lungs में रहती है क्योंकि वो अपनी आपकी body को आपके पूरे system को समय देता है कि yes because see cell at cellular level this exchange is going on. एक सेल अपने लिए एनर्जी प्रोड्यूस करेगा रेस्पिरेशन के प्रोसेस के दौरान वो ऑक्सीजन को लेगा और CO2 को देगा. ये सारा रिएक्शन करने में ये सारा एक्सचेंज करने में एक सेल को टाइम लगेगा. सो मीनवाइल लंग प्रिपेयर्ड है उसके लिए कि यस आई विल गिव यू द टाइम एंड यू एक्सचेंज बाय मीनवाइल मेरे पास क्या है लंग्स में क्या है सफिशियंट एयर एक रेसिडुअल वॉल्यूम ऑफ एयर में रखा जाएगा. When the body size of animal is large, the diffusion pressure alone cannot take care of oxygen delivery in all parts of the body. Instant respiratory pigments taken up oxygen from the air in the lungs and carry it to tissue where the deficient in oxygen before. Okay. In our case, RBC में क्या होते हैं? एक red pigment होते हैं, उसको बोलते हैं hemoglobin.
हीमोग्लोबिन क्या करता है, ऑक्सीजन से बाइंड कर लेता है। मतलब जब वो आरबीसी, देखो वो जो घूम रहा था अगल बगल, जो ब्लड सप्लाई थी उसमें क्या था, आरबीसी घूम रहा था एल्वियोलाई के अगल बगल। एल्वियोलाई के पास अभी क्या पहुंचा है, एयर पहुंचा है, वहां से मुझे क्या निकालना है, ऑक्सीजन निकालना। तो वो ऑक्सीजन कौन लेगा, वो ऑक्सीजन वो आरबीसी लेगा। और वो क्यों ले पा रहा है, क्योंकि उसके पास है एक रेड पिगमेंट, दैट इज हीमोग्लोबिन। इन ह्यूमन बींग्स द रेस्पिरेटरी पिगमेंट इज हीमोग्लोबिन, विच आई जस्ट एक्सप्लेन, विच हैज अ वेरी हाई एफिनिटी फॉर ऑक्सीजन। एफिनिटी मतलब क्या, मैं उसके लिए बहुत स्पेसिफिक हूँ, मुझे ऑक्सीजन ही चाहिए, आई एम अट्रैक्टेड टूवर्ड्स दैट ऑक्सीजन ओनली, एफिनिटी है मेरी टूवर्ड्स दैट। तो जैसे ही उसको ऑक्सीजन दिखता है वो मैं उसे हीमोग्लोबिन, अगर इफ आई एम अ हीमोग्लोबिन, जैसे मुझे ऑक्सीजन दिखेगा आई विल जस्ट तुरंत उससे मैं क्या करूँगी, रिएक्ट करूँगी और हीमोग्लोबिन में फॉर्म, हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन का एक फॉर्म, केमिकल फॉर्म मैं बना लूँगी। दिस पिगमेंट इज प्रेजेंट इन द रेड ब्लड कॉर्पस्कल्स, मतलब आरबीसी में प्रेजेंट रहते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड इज मोर सोल्यूबल इन वाटर देन ऑक्सीजन एंड हेंस इट इज मोस्टली ट्रांसपोर्टेड इन द डिजॉल्व फॉर्म इन आर ब्लड। तो ऑक्सीजन कैसे होता है, ऑक्सीजन क्या है, आरबीसी में बाइंड हो रहा है थ्रू द हेल्प ऑफ हीमोग्लोबिन, वेयर एज कार्बन डाइऑक्साइड क्या है, डिजॉल्व फॉर्म में घूमता है ब्लड में। नाउ दिस इज अ रिविजन स्लाइड एंड वी विल स्टार्ट विद दिस ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम। ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम में ओके अंडरस्टूड, जस्ट वेट फॉर अस सम टाइम देन वी विल गो विद दिस। मैंने आपको एक बताया नहीं कि एक ट्रकिया का जो ऊपर वाला पार्ट होता है ना उसको बोलते हैं लैरिंग्स, और नेसल कैविटी के बाद होता है फेरिंग्स, विच इज़ दी जो हेड का जो पीछे वाला पार्ट है उसको बोलते हैं फेरिंग्स। तो नेसल कैविटी, फेरिंग्स, ट्रकिया का ऊपर वाला रीजन होता है लैरिंग्स, दैट इज नोन एज वॉइस बॉक्स। वॉइस बॉक्स मतलब आवाज़ के लिए। फिर ट्रकिया है उधर, ट्रकिया डिवाइड होता है ब्रोंकाई में, ब्रोंकाई डिवाइड होते हैं ब्रोंकियोल्स में, और एट द एंड वो टर्मिनेट कहाँ बनते हैं, एल्वियोलाई में। दिस इज द फ्लो चार्ट एंड दिस इज द वे यू हैव टू लर्न। नाउ वी विल मूव अहेड, विल टेक द रिवीजन। सो दिस इज द अनदर वीडियो विच आई जस्ट वॉन्टेड टू शो यू, सो दैट ये आपको ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम पूरी तरह समझे। सो हियर ये नेसल कैविटी, ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है दैट इज नथिंग बट फेरिंग्स। ऊपर वाला ये जो पार्ट है इसको बोलते हैं लैरिंग्स, दैट इज द वॉइस बॉक्स। ये है ट्रकिया, ये ट्रकिया है, ये देखो ये है ब्रोंकाई, ये है ब्रोंकियोल्स, ठीक है, अंडरस्टूड। फेरिंग्स, लैरिंग्स, ट्रकिया, ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल्स। ब्रोंकियोल्स डिवाइड हुए, ब्रोंकियोल्स टर्मिनेट कहां पे होंगे, सॉरी ओके, सो दिस इज व्हाट आई वाज एक्सप्लेनिंग, सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस जो बीच में वीडियो बंद हो गया। सो नेसल कैविटी, फिर यहाँ पे आ गया आपका फेरिंग्स, ये वाला रीजन, फिर ये है लैरिंग्स, नेक्स्ट इज वॉइस बॉक्स, फिर यहाँ पे है आपके ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल्स एंड डोंट फॉरगेट ये, और ये जिस पे लंग्स बैठा हुआ है उसको बोलते हैं डायफ्राम। ओके, सो दिस इज व्हाट विच इज गोइंग ऑन। Now this is the alveoli. So coming to that slide first, let me explain you again. Yes. So this is the nasal cavity. Okay, yes. और हाँ, आपका ये जो विंड पाइप है इट इज ऑल्सो प्रोटेक्टेड विद द एक लेयर है मस्कुलर, एक प्लेट जैसा उसके ऊपर है, उसको बोलते हैं एपिग्लॉटिस। इसीलिए जब आप खाना खाते हो तो वो विंड पाइप में नहीं जाए, वो माउथ के जाए, मतलब वो ईसोफेगस में जाए,
ईसोफेगस वाले रास्ते को पकड़े, इसीलिए क्या है विंड पाइप के ऊपर क्या है एक स्ट्रक्चर है, उसको बोलते हैं एपिग्लॉटिस. ओके, सो आर ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम कंसिस्ट ऑफ नेसल कैविटी फॉलोड बाय द फेरिंग्स. फेरिंग्स इज द पीछे वाला पोस्टीरियर पार्ट ऑफ द सिस्टम. उसके बाद है लैरिंग्स, लैरिंग्स इज ए वॉइस बॉक्स. उसके बाद है ये देखो ट्रकिया, ट्रकिया में क्या है कार्टिलेजिनस डिसीज है, सो दैट कोलैप्स ना हो और वैक्यूम क्रिएट होने के बाद ड्यूरिंग द एक्सचेंज वैक्यूम क्रिएट होने के बाद वो कोलैप्स नहीं हो. दैट दैट दीज ट्रकिया क्या जो है उसके बाद क्या है दो ब्रोंकिया हैं ऐसे, दे गेट डिवाइडेड इन टू ब्रोंक्यूल्स और हर ब्रोंक्यूल्स के जो डिवाइड होते गए वहाँ पे उनके एंड पॉइंट पे क्या रखा हुआ है एल्वोलाय. एल्वोलाय क्या है बलून लाइक स्ट्रक्चर है जहाँ पे रिच सप्लाई ऑफ वाटर है. सी दिस इज द सिंपल सिंपलेस्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ द रेस्पिरेटरी सिस्टम. मैकेनिज्म क्या है वी हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन यू इन द फर्स्ट वीडियो. अगेन इफ यू हैव एनी डाउट please ask us, you can write in the comment box also. I will definitely include that point in my coming lectures. I will solve. Okay, so bachcho thank you.